नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है डॉक्टर सचिन देव और आप सभी का स्वागत है मेरे इस यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों आज की वीडियो है हिचकी को लेकर। ये मेरी तीसरी वीडियो है हिचकी के ऊपर। 2 वीडियो पहले ही बना चुका हूं। अगर आपने नहीं देखी है प्लेलिस्ट में जाइए, उसमें ऑप्शन होगा, आप जाकर उसमें देख सकते हैं। हिक्कप्स नाम से एक फोल्डर है, आप उसमें जाकर उसे सर्च कर सकते हैं। 2 वीडियो पहले बनाई है जिसमें मैंने घरेलू उपाय बताए हैं, एक आसन भी बताया था मैंने, जिसे आप आसन बोल सकते हैं, ट्रिक बोल सकते हैं, टेक्निक बोल सकते हैं, जो भी है। और आज की जो वीडियो है, मैंने जो दूसरी वीडियो थी मैंने उसमें बताया था कि मैं एक वीडियो अगली लाऊंगा तो उसमें मेडिसिन बताऊंगा। तो आज की वीडियो है मेडिसिन की। जब वो उपाय करें आप और आपको आराम ना लगे, तब आप इस वीडियो में जो मैं दवाई बता रहा हूँ उसका इस्तेमाल करें। आपको डेफिनेटली और गारंटी लास्ट रामबाण जो इलाज है वो दवाई का है ही, उससे आपको आराम मिल जाएगा। कुछ लोग दवाई नहीं खाना पसंद करते हैं, तो जो 2 वीडियो है ना, आप उन्हें देख लीजिएगा, आपको उनसे भी लाभ होगा। लेकिन जो लोग उनसे लाभ नहीं मिल पाया, किसी कारणवश कोई प्रॉब्लम हो गई है, मैंने कहा था कि 100 में से 90 लोगों को आराम हो जाता है, 10% होते हैं वो जो भगवान के हाथ में होता है। हम भगवान नहीं है, हम इंसान हैं, हमारी भी एक लिमिट है। तो वो इस वीडियो को देखें, भगवान ने चाहा तो इससे तो फ़ायदा होगा ही होगा। तो आपको कौन सी गोली लेनी है सीधे सीधे बताता हूं मैं। अगर हिचकी आ रही है, प्रॉब्लम आपको हो रही है, ज़्यादा हिचकी आ गई, देखिए थोड़ी बहुत है तो आप सबसे पहले तो 1 गिलास पानी पी लीजिए। अगर नहीं रुकती है तो मेरी पहली वीडियो देखिएगा, उससे भी आपको उपाय नहीं होता है तो दूसरी वीडियो देखिएगा। और अगर उन उपायों को करके भी आपको आराम नहीं हो रहा है तो ये वीडियो आपको बहुत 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 फ़ायदा पहुंचाएगी, क्योंकि इस वीडियो में जो दवाई बता रहा हूँ उससे आपकी हिचकी तुरंत रुक जाएगी। तो दवाई का नाम मैं बता रहा हूँ, इसका मैं आपको साल्ट बता रहा हूँ, क्योंकि बहुत सी जगह दवाई नहीं मिल पाती जो मैं बताता हूँ। तो कमेंट आते हैं कि डॉक्टर साहब वो दवाई आपकी नहीं मिल पा रही है, कौन सी लूँ फिर उसके अलावा। तो मैं साल्ट बता रहा हूँ आपको, दवाई का नाम कोई भी हो आपको मिल जाएगी। साल्ट यही होना चाहिए जो मैं आपको बता रहा हूँ। साल्ट का नाम है बैक्लोफेन 10 mg। मैं आपको स्क्रीन पर दिखा देता हूँ। बैक्लोफेन 10 mg, ये 10 mg में होती है जो दवाई है। बैक्लोफेन इसके अंदर साल्ट है। अब जो दवाई की बात करें, इसका एक अच्छा ब्रांड जो है मेनकाइंड कंपनी का है, बता देता हूँ मैं। उसकी जो दवाई है उसका नाम है स्पिनोबैक 10। स्पिनोबैक इसका नाम है, 10 इसके आगे लगा हुआ है। 10 का मतलब है कि 10 mg में, अभी मैंने बताया था ना कि 10 mg में साल्ट है, तो स्पिनोबैक 10 यानी 10 mg में है इसमें बैक्लोफेन जो साल्ट है। आप किसी भी दुकान पर जाइएगा, स्टोर पर जाइएगा, बोलेगा स्पिनोबैक 10 दे दीजिएगा, तो आपको एक गोली मिल जाएगी, आप उसे ले आइएगा। इसके साथ आपको एक गोली और लेनी है, कैप्सूल लेना है आपको, वो है रेबिकाइंड DSR। एक गोली आ गई आपकी स्पिनोबैक, और एक जो कैप्सूल इसके साथ लेना है वो होगा रेबिकाइंड DSR। अगर आपको रेबिकाइंड DSR नहीं मिलता है तब आप ले लें पेंटोप DSR। इन दोनों में से एक कैप्सूल लेना है, या तो रेबिकाइंड DSR या पेंटोप DSR। और इसके साथ जो तीसरी एक गोली और लेनी है वो है यूनि एंजाइम टैबलेट। ये आपको लेनी है यूनि एंजाइम की 2 गोली। तो आपको कितनी टैबलेट होगी टोटल? एक गोली तो आपकी होगी स्पिनोबैक की, जिसमें बैक्लोफेन 10 mg में है। दूसरी जो आपकी गोली या कैप्सूल है वो है रेबिकाइंड DSR। अगर आपको नहीं मिलता है रेबिकाइंड तो आप पेंटोप DSR ले लें। दोनों में से आपने एक ले लिया, यानी टोटल अभी तक आपकी 2 टैबलेट हुई। तीसरी टैबलेट होगी आपकी यूनि एंजाइम टैबलेट। आपको इसकी 2 गोली लेनी है। उनकी तो आपने एक ली थी, इसकी आपको 2 गोली लेनी है, यूनि एंजाइम की 2 गोली। टोटल करके आपकी होगी 4 टैबलेट। ठीक है, 3 इसमें गोली होगी, 1 इसमें कैप्सूल होगा। अब आपको इसे कैसे लेनी है? अगर आपको हिचकी महसूस दे रही है, आ रही है, दिक्कत हो रही है, आपको पूरा 1 गिलास पानी लेना है। आप उस पानी को लीजिएगा, उस पानी से इन 4 गोलियों को ले लीजिएगा और वो पूरा पानी आपको पीना है। 1 गिलास पूरा पानी। ये नहीं है कि 4 गोली खाई, 1 घूंट पानी पिया, गई अंदर, होगा भैया काम हमारा, तो अब मुझे नहीं लेना है, दवाई तो अंदर जानी थी, चली गई। नहीं भाई, उस 1 गिलास पानी को भी पूरा पी जाएं। और गारंटी लेता हूं मेरे भाई कि आपको 15 मिनट के अंदर ही हिचकी से तुरंत आराम मिल जाएगा। बहुत सारे ऐसे केस देखे हैं, हिचकी आती जा रही है। एक केस तो ऐसा था, मेरे पास आया था कि उसे सुबह से शाम तक हिचकी आ रही थी। वो मेरे पास आया, कहने लगा डॉक्टर साहब मुझे हिचकी आ रही है, पता नहीं मुझे क्या हो गया, कोई गड़बड़ तो नहीं हुई। आपको पता है कि उल्टा सीधा खाने से कब्ज अगर आपको रहती है तो इस वजह से भी आपको हिचकियाँ बन जाती है। खासकर इसी वजह से हिचकियाँ बनती है अगर आपको कब्ज रहता है। वो आया और शाम तक आप उसकी कंडीशन देखिए, काफ़ी दूर से चल कर आया था, 70 किलोमीटर दूर से चल कर आया था। वो कहीं बाहर किसी काम से गया हुआ था, तो वहाँ दवाई नहीं ले पाया, या ले भी ली हो, मुझे नहीं पता क्या रहा मैटर, क्या नहीं रहा। लेकिन मुझे वो आया तो कहा कि जी मुझे सुबह से हिचकी आ रही है, मैं बाहर चला गया था काम पे, 70 किलोमीटर सफ़र किया मैंने, फिर 70 किलोमीटर वापस आया, और आज कंडीशन ये हो रही है कि बस अब पेट में दर्द होने लगा, छाती में दर्द होने लगा। और जो ये दवाई मैंने लिखी है, जो मैंने आपको बताई है, ये मैंने उसके लिए प्रोवाइड की, ये उसे मैंने दी, और 15 मिनट में ही उसकी हिचकी बंद हो गई, जो पूरे दिन से
उसे हिचकी आ रही थी सुबह से शाम तक, वो हिचकी 15 मिनट में बंद हो गई। ये भी गारंटी का आजमाया हुआ नुस्खा है। मैंने पिछली वीडियो में बताया था, इस वीडियो में फिर से कह रहा हूँ कि वीडियो में वही चीज़ें लाता हूँ, वही दवाई बताता हूँ जिससे फ़ायदा हो। फालतू में मैं उल्टी सीधे ऐसी जड़ी बूटी बताता नहीं हूँ। वहाँ चले जाना, शाम को उसका रस निकाल लेना, सुबह को उसे पका लेना, शाम को फिर पका के शाम को फिर छान लेना, फिर उसे छन्नी में करके ऊपर रख देना, उसे चांद की रोशनी में रख देना। क्या ड्रामा है यार ये क्या उपाय बता रहे हो आप, उसे पागल बना रहे हो। पता है वो ये चीज़ कर नहीं पाएगा, फिर आप कह देना जी आपने तो करा ही नहीं, फिर आपको आराम नहीं हुआ। इन चीज़ों को मत बताओ, ऐसे उल्टे सीधे उपाय मत बताओ। ऐसी ऐसी जड़ी बूटियों के नाम लेते हैं यार जो कभी सुनी नहीं हो, तो क्या लेकर आएगा वो अगला बंदा। दवाई तो ऐसी बताओ जो आपको मिल जाए। अगर आपको किसी भी तरह का कोई क्वेश्चन करना हो, कोई किसी तरह की क्वेरी हो, किसी तरह की कोई बात पूछनी हो, तो आप कमेंट कर सकते हैं, आपके कमेंट का जवाब जरूर दिया जाएगा। उम्मीद है वीडियो पसंद आई होगी। अगली वीडियो में जल्द मुलाकात होगी, तब तक स्वस्थ रहें, मस्त रहें, तंदुरुस्त रहें। अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो प्लीज इसे सब्सक्राइब करना ना भूलें, बगल वाले घंटे को जरूर दबाएं ताकि आपको जब भी मैं नई वीडियो डालूं नोटिफिकेशन मिल जाए। आपका दिन शुभ हो। नमस्कार।